عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه أولو الهداية والتقى أجمعين أما بعد بزرگان محترم برادران عزیز گزشتہ پارے 11 کا کچھ خلاصہ ہوا پھر 12 اور آج وہی شروع ہو گیا بسم اللہ الرحمن الرحیم اس ان پاروں میں اللہ سبحانہ وتعالی نے انبیاء کرام کے حالات کو تفصیل کے ساتھ کچھ اختصار کے ساتھ بیان کیا اور خاص طور پہ پارے 12 میں حضرت نوح علیہ السلام کا اور ان کے بیٹے کا ذکر کیا اور یہ بات یاد رکھیں یہ سورہ ہود ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ کے بارے میں فرمایا شیبتنی سورۃ ہود سورہ ہود نے مجھے پورا کر دیا یعنی اس میں اس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سختی کے ساتھ اور عذاب کا انبیاء کرام کے ساتھ قوموں نے جو نافرمانیاں کی اس کا ذکر بالتفصیل فرمایا ہے یہ سورہ ہود ہے اور حافظوں کے لیے یہ سورہ ابھی ہمارے حافظ صاحب سنا رہے تھے کہ تقریباً جگہ کون ہے کیا اتنا خطرناک سورہ ہے یہ اللہ کے فضل سے ہم نے اس کو آسانی کے ساتھ تلاوت کیا پھر حضرت نوح علیہ السلام کا یہاں پر ذکر ہوا اور خاص طور پر وہ ایک واقعہ جو کثرت سے آپ اور ہم سنتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ایک وہ کیا کہتے ہیں کشتی بنانے کا حکم دیا روئے زمین پر کشتی پہلی بار بنی جا رہی ہے کوئی چیز اگر آپ گوگل ٹیکس بناؤ تو اس کے نمونے موجود ہیں سیمپلز موجود ہیں دیکھتے بنا دیتے لیکن کشتی اور قوم کے لیے انتہائی تعجب کی بات تھی حضرت نوح علیہ السلام پڑھائی کا کام کر رہے ہیں لکڑیاں کاٹ رہے ہیں جوڑ رہے ہیں فلاں کر رہے ہیں قوم آتی آگے دیکھتے پوچھتی کیا کر رہے ہیں تو بولے کشتی بنا کیوں بنا رہے ہیں تو بولے آسمان سے عذاب آئے ہستی قوم ہستی ہس کے بولتی چلے جاتے حضرت نوح علیہ السلام بولتے ہیں ان تسخروا منا فانا نسخر منکم کما تسخروا جیسے آج تم ہم پہ ہنس رہے ہو اللہ اس ہنسی کے بدلے میں طوفان بھیجے گا تم پر اور کشتی اتنی بڑی کشتی بنائی اور کیسے عام طور پہ جو کشتیاں آپ اور ہم نے دیکھی ہیں اوپر سے کھلی رہتی نا یہ کشتی چاروں طرف سے پیک کیونکہ آسمان سے بھی پانی زمین سے بھی پانی تو کیسا اس کا نظام یہ انوکھی کشتی حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے الہامی طور پر اس کا طریقہ بتایا کہ یہ کشتی ایسی بنے گی اور آپ کے ساتھ جو ایمان لائے تھے کچھ مرد کچھ عورتیں اور آپ نے ساتھ میں رکھا تھا کیونکہ پوری دنیا تباہ ہونے والی تھی کچھ پرندوں کو کچھ جانوروں کو کچھ مویشیوں کو اپنے ساتھ کشتی میں بٹھا دیا اور یہ کشتی پہاڑ کے مماثل چاروں طرف سے پانی آسمان سے بھی پانی زمین سے بھی پانی اب یہ کشتی جا رہی ہے جا رہی ہے دیکھیے ایک باپ ہے بیٹے کو دیکھا ایک اونچی جگہ پر بیٹھا ہوا ہے بیٹا نافرمانوں میں تھا نوح علیہ السلام کی بات نہیں سنتا تھا حضرت نوح علیہ السلام نے پھر بھی قدرانہ شفقت کے مطابق ونادا نوح ابنہ اپنے بیٹے کو پکارا جبکہ وکانا فی معزل جبکہ وہ ان سے جدا تھا کیا پیارا اللہ تعالیٰ نے کیا صاحب مصیبت کے وقت بھی ارے آ بیٹھ نہیں یا بنیا اے لخت جگر اے پیارے بیٹے ابن بیٹے کو بولتے ہیں لیکن جب بنیا آتا ہے تو پورا پیار
या बुनैया इरकब माना। अब ये बाप और मीम खरीबुल मखरज होने की वजह से उसका उसमें इदगाम कर देते हैं, तजवीद का फायदा वैसे वो इरकब माना हमारे साथ सवाल हो जा। वला तकुम माल काफिरी, इनकार करने वालों में से मत हो जा। तो बेटे ने क्या जवाब दिया सुनिए, सआवी इला जबल, मैं किसी पहाड़ का सहारा ले लूंगा, यासीमुनी मिनल मा, जो मुझे पानी से बचाएगा। हजरत नूह अलैहि सलाम ने कहा ला आसिम अल यौम, आज कोई नहीं बचा सकता, ना बच सकता कोई, इल्ला मन रहम, इल्ला मिन अम्रिल्लाह, इल्ला मन रहीम, हाँ अल्लाह अगर चाहे तो किसी को बचा सकता है। इतना कहना ही था, एक तूफानी मौज ऐसा हायल हुई, फकान मिनल मुहाती, वो बच्चा उनका डूब गया। अब ये पानी को कैसे थमाया गया, आसमान से भी पानी, जमीन से भी पानी, क्या अलग हुआ होगा आप देखिए। वकील या अर्दुबलाई मानकी, है जमीन तेरे पानी को पी जा, वह समाव अकलई मानकी, और आसमान तेरे पानी को भी तू खत्म कर दे। वही तलमा, पानी थमता गया थमता गया। बस तवत अलल जूदी, कश्ती जूदी किनारे पर लगी। वकील बुअदल लिल कौम अज़्ज़ालिमीन, सब के सब हालात गाजर मूली की तरह पानी के साथ बह गए। पूरा शहर बल्कि पूरी दुनिया, यहाँ जहां जहां काफिर थे सबके सब खत्म हो गए। अब हजरत नूह अलैहिस्सलाम को बड़ी फिक्र हुई। वनादा नूह रब्बहु, हजरत नूह ने अपने रब को पुकारा और कहा कि या रब्बी इन्नबनी मिन अहली, आप बोले थे तुम्हारे अहल को बचाऊंगा, तुम्हारे घर वालों को बचाऊंगा बोले थे, मेरा बेटा मेरे अहल में से है, मेरा बेटा मेरे घर वालों में से है। वही नवाजक हक, आप पक्का वादा करते हैं, आपका वादा सच्चा होता है। वंत अहकम الحاكم, और आप बेहतरीन फैसले करने वालों में से। अल्लाह ने कहा या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक, तुम जिसको अपना बेटा समझ रहे हो वो तुम्हारे घर वालों में से नहीं है। क्यों, मेरा बेटा मेरा नसब? कहा इन्नहु अमलुन गैर सालिह, जरूर तुम्हारा बेटा है लेकिन तुम्हारे काम अलग हैं, तुम्हारे बेटे के काम अलग हैं। वो तुम्हारा इनकार करता था, तुम्हारा इनकार करना मेरा इनकार करना, तुम्हारी आयतों का इनकार करना मेरी शान का इनकार करना है, वो तुम्हारे। फिर अल्लाह ताला यहां फला तसअलनी मा लैस लका बिही, जिनके बारे में तुम्हें मालूमात नहीं, आइंदा से नहीं पूछना। हमारे फैसलों पर जब यकीन है तो खामोश रहना। एक नबी के लिए अल्लाह ताला ऐसा अल्फाज इस्तेमाल कर सकता है क्योंकि ये नमूना होते हैं कौम में, ये अगर बहक जाएंगे फिसल जाएंगे उनका क्या होगा। फरमा नहीं इनमी आई दुकान तकू नमी अल जाहिली, मैं नसीहत करता हूँ कि आइंदा से इस बात का ख्याल रखें। हजरत नूह अलैहि सलाम फौरन इस बात को और अंदाज को चाहो जलाल को समझ गए। कहा रब्बी इन्नी आऊज़ु बिका अस्अलुका मा लैसा ली बिही इल्म, इलाही जिसका मुझे इल्म नहीं है मैं पूछता ही नहीं अब से आपको, अगर आप मुझे माफ नहीं करते और रहम नहीं करेंगे मैं तो नुकसान उठाने वाला हूं। एक वाकया अल्लाह सुभान व तआला ने यहां पर जिक्र फरमाया। फिर यहां पर मुख्तलिफ अंबिया इकराम के हालात और उनकी कौमों के हालात जो उन्होंने झुठलाया, उसके बाद कौमों की तबाही और बर्बादी का तफसील के साथ अल्लाह ने इस रुकू में, फिर हजरत सालेह इनकी ऊंटनी का वाकया, अब बार बार तफसील से नहीं बोलूंगा, सिर्फ इशारे करते जाऊंगा। याद रखना ऐसा नहीं आज का सुना यही छोड़ के जाए। तो हजरत सालेह के लिए ऊंटनी आई थी पहाड़ में से, उसका जिक्र यहाँ पर उस कौम का भी हुआ। फिर उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया बयान है, ये आपको बयान करता हूँ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास क्या हुआ सब, असल फरिश्ते आए थे लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती पर अजाब नाजिल करने के वास्ते। सुब्बे इलाही था कि जाते जाते इब्राहिम से मिलते जाना, तो फरिश्ते आए आकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम से सलाम किए, तो इब्राहिम सलाम ने उनको सलाम का जवाब दिए। देखिए अरे मेहमान है, अजीब अजीब चेहरे दिखे, नूरानी मुनव्वर रोशन रोशन चेहरे, फरिश्ते मेहमान है। फौरन मछवा था जवा करके भून दिए, भून के इनकी खिदमत में खाने के लिए पेश किया। जब पेश किया तो देखा कि इनके कदम जमीन पे नहीं, जमीन से डेढ़ बालिश ऊंचाई पर खड़े हैं, क्योंकि फरिश्तों के पैर जमीन को नहीं लगते।
ऊंचाई पर ठहरे और ये देखे फलम्मा रहा आइडिया हूँ, जब इन्होंने इनके हाथों को देखा लाकसीरों के लिए ही नके बहू के ये नहीं पहुंच रहे हैं, तो ये जरा आप कौन से समय हूँ खलीफा। अब इनके बारे में, इनकी शख्सियतों के बारे में हजरत इब्राहिम को डर हुआ ये कौन है। ये फरिश्ते बोले ला तखफ डरो मत, इन्ना उसिलना इला कौमी लूत, हम वहां आए असल आपके पास नहीं आए, लूत अलैहिस्सलाम के कौम के पास आए। तो यह इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ इनके अहलिया खड़ी हुई थी, वमरात हूँ कहीमत हूँ, ये इनकी बीवी ठहरी हुई थी फवाही कर, ये हंसी। अब ये हंसने के माना में उलमा इकराम बहुत बारीकी से बयान करते हैं, इस उम्र में फरिश्तों की आमद की बरकत से ये आम दिनों से हटकर नापाकी के दिनों में आ गई, ये एक तफसील इसमें की जाती है। जैसे ही ये आ गई फबशरनाहा बिइसहाक वमिन वराई इसहाक याकूब, तुम्हें इसहाक भी होगा और इसहाक के बाद याकूब भी होगी, इसके मुश्किल। अब ये बेगम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो साथ में ठहरे थे, तफसीर में इसकी आया है कि इनकी उम्र ज़ायद 80 और हजरत इब्राहिम की उम्र ज़ायद 100। अब इनकी बीवी आलत वो कही या वैलता, हाय अफसोस, अली दू, अब मुझे बच्चे होंगे, वो अना अजूज, मैं तो बूढ़ी हो चुकी हूं, वो हाजा बाली, और ये जो मेरे मियां हैं शेख बहुत बूढ़े हो चुके हैं, अब कहां से हो सकता है। ये यहां बारहवें पारे में तो इतना ही जिक्र है, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम ने वहां पर पारे 26 के इख्तिताम पर, ये जैसे ही हजरत सारा ने ये बात कही तो आपने उनको एक मार मारा कि अल्लाह की रहमत पर भरोसा नहीं है। तब अल्लाह ने फरिश्तों की जबानी ये पैगाम दे भेजा है, खुशखबरी दी है, तो मन अता जमीन, यहाँ पे सिर्फ मोटे मोटे अल्फाज बोले, अता जमीन मिन अमरिल्लाह रहमतुल्लाह व बरकातुहु अलैकुम अहलल बैत। फरिश्ते बोले कि तुम अल्लाह के हुक्म पर ताज्जुब करते हो, तुम पर अल्लाह की रहमत हो, उसकी बरकात हो, ऐ घर वालों, ये वजीफा जिनको औलाद नहीं है, ये वजीफा 100% वो नाउमीद ना हो, औलाद कभी भी हो सकती है, या देखो कब हुई, जवानी में ही हो कोई जरूरी नहीं, अल्लाह की रहमत से पूर्व उम्मीद है, तो ये वजीफा आज ही से शुरू करते वो लोग जिनको औलाद नहीं हुई है। रहमतुल्लाह व बरकातुहु अलैकुम अहलल बैत, वजू बेवजू चलते फिरते उठते बैठते, हमारे पास वजीफा होती तस्बीह लेके मुसल्ला बिछा के एक आधा घंटा 15 मिनट बैठा तो खत्म, नहीं, वजीफों का मतलब ये होता है ताल्लुक अल्लाह के साथ कायम हो जाना कसरत से, और बार बार अल्लाह को इस बात की क्या कहते हैं दुहाई देना, हजरत इब्राहिम को तुमने इस उम्र में दिया है तो भला मैं कैसे इसके महरूम हो सकता हूं, उसकी रहमत को क्या है, ये एक तो आती जाती लेकिन ऐसा बोले तो और जल्दी आ जाती, जोश दिला वैसा हो जाता, तो रहमतुल्लाही व बरकातुहु, ये तो इतना याद रहते हैं, सलाम में बोलते ना कि अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाही व बरकातुहु भी बोलते, अलैकुम अहलल बैत, तीन लफ्ज याद करने के हैं, बोलो अलैकुम अहलल बैत, अहलल बैत इन्नहु हमीय, ये यहां पर हजरत इब्राहिम की अल्लाह ने खूब तारीफ की कि जब इनके पास फरिश्ते आए और ये लूत अलैहिस्सलाम के पास कहते हैं बेशक हमारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम लहलीम है, बहुत बुद्धिमान है, और उसके बाद फरमाए अव्वाम, बहुत ज्यादा आबूजारी करने वाले हैं, मुनीबुन, और बहुत ज्यादा मेरी तरफ लौट कर आने वाले हैं। अब यहाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करके ये अजाब को टालने की कोशिश कर रहे थे, फरिश्ते बोले या इब्राहिम आदि का नहा खामोश रहो मत दुआ करो, क्यों, इन्नहु कद जाअ अमरु रब्बिक, आपके रब का फैसला आ चुका है, फैसला आने से पहले आप करते तो फिर भी कुछ बात हो सकती थी, नहीं आपने रखा, वह इन्नहु आतीहिम अज़ाबुन गैरु मर्दूद, अब तो अज़ाब आएगा आएगा, ये एक लूत अलैहिस्सलाम का तो आपने परसों सुना, एक निहायत गंदी कौम थी, एक तो फरिश्ते अज़ाब के इनके पास एक आए थे,
जाते जाते इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात कर और इनकी आजमाइश देखो, फरिश्ते इंसानों आदमियों की शक्ल में इंतहाई गोरे खूबसूरत ऊंचे पूरे और किसी के चेहरे पे दाढ़ी नहीं, आजमाइशी तौर पर, क्योंकि ये कौम बदफेली करती थी। जब ये कौम हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते आए, कौम भाग के आई इनको देख के, तो हजरत लूत अलैहिस्सलाम बोले हावलाई बनाती, ये मेरी बेटियां हैं, कहीं पहले बद से ये करना गुजरे बचाने के वास्ते बोले, क्यों बेटे बोले को हमला करते थे, बचाने के खातिर बोले हावलाई बनाती, ये मेरी बेटियां हैं, मामूली चीज नहीं थी। या लूत इन्ना रसूल रब्बिक, हम आपके रब के पास के फरिश्ते हैं, लयसिलु इलैक, तुम्हारे पास तो पहुंच भी नहीं सकते, तुम्हारे पास आ भी नहीं सकते, तकलीफ देना सताना तो दूर, हम क्या करने वाले हैं, आप ये की बात करिए, फासरी बि अहलिका बिकतई मिन अललैल, रात के कुछ ही हिस्से में जो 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 बंदे आप पर ईमान ला चुके हैं सबको लेकर निकलिए, क्यों इन पर अजाब आएगा, ऐसा अजाब आएगा, और ये अजाब का वक्त सुबह सुबह का है, इन्ना मौईदहुम सुबह, अलैसा सुबह भी करीब, क्या सुबह करीब नहीं है, अजाब कैसा आया वो सुनिए, फलमा जानना जानना आदिया साफिका, फरिश्ते पूरे बस्ती को नीचे से उठाए ऊपर की तरफ और उठाकर उसको सब पलट, फिर ऊपर से वामतरना आले ही बीजा, हमने दोजख में पके हुए मजबूत और गर्म पत्थर इन पर बरसाए, सबको मतलब आइंदा रब्बी, जो आपके रब के पास से नशान जद थे, वही मिन अल-ज़ालिमीन बिबईद, और ये अल्लाह के लिए ऐसी कोई तकदूर की बात नहीं है। अब फिर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का तज़किरा है, कोई नामतौल में कमी, तो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि देखो ये बहुत बुरी बात है, नामतौल में कमी नहीं करना चाहिए, अब कौम सुनी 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 बेजार होगी, हालांकि कलिमात हक से बेजार नहीं होना चाहिए, बोले शुएब तुम्हारी नमाज हमें इस बात का हुक्म देती है कि हम वो काम छोड़ दें जो हमारे बाप दादा करते थे, ये खसलत आज भी हमें किसी न किसी हैसियत से पाई जा रही है, कभी सफर के महीने से शुरू होती तो कभी मुहर्रम में होती तो कभी किसी और वजह से होती, नहीं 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 नहीं, ये तो हमारे बड़े बूढ़े कर गए हैं, अच्छा बड़े बूढ़े आलिम थे, मुफ्ती थे, इस्लामिक इस्लालत थे, क्यों करते हो, एक तरफ नबी की सुन्नतें तुम्हें बताई जा रही है, तुम कह रहे हो हमारे बड़े बूढ़े गए क्या करते थे, ये तो वही कौम हुई जो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की, हम छोड़ दें तुम्हारी बात पर वो चीजों की इबादत करना जिनको हमारे बाप दादा किया करते थे, खुदा बात को समझिए, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता, अल्लाह के पास पूछोगी जब तुम्हारे पास रसूलुल्लाह की बातें कही जा रही थी तो तुम रसूलुल्लाह की बातों को पीठ पीछे डालकर अपने बाप दादाओं की बातों को सामने रखकर उस पर अमल किया करते थे, नहीं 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 वाह वाह तुम तो बहुत बहादुर निकले, हमको डरा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। अच्छा हजरत शुएब अलैहिस्सलाम फिर बोले देखो लूत की कौम को अजाब आया, लूत अलैहिस्सलाम की कौम को अजाब आया, और अनकरीम में सालेह अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब आया, और कौम लूत पर जो अजाब आया कुछ ज्यादा दिन भी तो नहीं हुए, तुम समझ सकते हो इस चीज को, अब भी तुम्हारे लिए चांस है, बस तब फिर रब्बकुम सुम्मा
मेरे रब की जनाब मगफिरत मांगो और तौबा करो, बेशक मेरा रब बड़ा बख्शने वाला और खूब प्यार करने वाला है। वदूद, वदूद के माने प्यारा। हाँ सर, अब इतना बोले, इतना समझा, कौन का रवैया सुनिए, कौन ने क्या कहा। अब जरा कौन के गुस्से में आ गए, या शुएब मानफ कहो कसीरम मिम्मा तकुलू, तुम क्या बोल रहे हो हमको समझ में नहीं आ। ये कब होता है, बहुत ज्यादा किसी के पीछे दीन की तबलीग करके करके पैगाम सुना। तुम क्या बोल रहे हो कुछ समझ में नहीं आ रहा। अगर तुम हमारे जमात के नहीं होते, हमारे गांव के नहीं होते, तो तुम पे पत्थर बरसा कर तुमको मार देते। अल्लाह अकबर। आखिर में हजरत शुएब अलैहिस्सलाम दुआ करती बोले कि या खौमी अमलू अला मकानती, जब क्या करते करो, इतनी आमिल, मैं भी जो करना है करूंगा। सूफत अलमून, अन करीब तुम जान लोगे, मैयाती ही आजाब, किसके पास अजाब आएगा, ये खुशी ही जलील और खार कर देगा, और कौन छूटा है ये भी तुम्हें मालूम हो जाएगा। इंतजार करो आजाब का, इन्नी मनाकुम रकीब, मैं भी इंतजार करता हूं इसी आजाब का। बहुत जलाल में आगे सुना, अरे इतनी तबीयत करने के बाद कुछ तो सीना, सदा क्या सुन मैंने, ठीक है जब बतवा कर क्या करे सब अल्लाह ताला सुनी। ولما جاء امرنا نجينا شعيبا والذين امنوا معه برحمه منا, तो क्या कैसा निकाल लिए ईमान वालों को अल्लाह ताला, जब हमारे अजाब का हुक्म आया, نجينا شعيبا, हमने शुएब को और शुएब पर जो ईमान लाए थे उनको महज रहमत की वजह से बचा लिए। واخذت الذين ظلموا الصيحه, और उनको हमारी तरफ से चीख आई, पकड़ ली, फासफरों की दियारी उजासिनी, अपने घरों में वो औने मुंह गिर पड़े, सब के सब वहीं मर गए। फिर हजरत मूसा का यहां पर जिक्र, जिसको आपने शायद कल या परसों सुना कि कैसी कौम थी, ये फला फला, ये पूरा तफसीली वाकया इख्तसार वहां तफसील से था या बिल्कुल शॉर्ट में हो गया। अब उसके बाद जो है साहब, अल्लाह ताला ने किसी वाकये को, किसी किस्से को ये नहीं फरमाया कि ये बेहतरीन किस्सा है। सूरह यूसुफ को फरमाया कि ये बेहतरीन किस्सा है। सुभान अल्लाह, शुरू में फरमाया नहनु नकुस्सु अलैका अहसन अल कसस, सबसे बेहतरीन किस्सा ऐ हबीब, और ऐ हबीब की उम्मत, ये हमारे लिए है ना, और आप किसके लिए, हम सुनाएंगे आपको, किस्सा बयान करेंगे। बिमा ओहैना इलैका हादल कुरान, और इस कुरान के जरिए वो सुनाएंगे। वही कुत्ता मिन कब्लिही लमिन अल गाफिलीन, इससे पहले मैंने हमारे सुनाने से पहले अभी आपको ये वाकया नहीं मालूम था। हाँ, आवाज स्टार्ट देखिए साहब इसका कैसे है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को 12 बेटे थे, कितने, 12। उसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम ऐसे थे जैसे 12 महीनों में रमजान, कितने प्यारे, कितने बाप के साथ पसंदीदा थे। और एक भाई थे इनके बिन्यामीन, वो 11 जो भाई थे उसी बीवी से थे, और ये यूसुफ और बिन्यामीन दोनों एक मां के बेटे थे, जुमला 12 बच्चे थे हजरत याकूब के। लेकिन देखिए निजाम कुदरत है, कुदरत का बोलिए निजाम है, नबुवत जिसको चाहता है अता करता है। अब यहां पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ये एक मरतबा अपने बाप से कहा, या अबति इन्नी राईतु अहद अशरा कौकबा, बाबा मैं ख्वाब देखा। बहुत प्यारा वाकया है, सुनिए सब तवज्जो से। मैं वक्त खत्म करता हूं, ऐसा नहीं कि आप बोलेंगे अरे मुसाब शुरू करके लंबा बहुत प्यारा वाकया, नहीं नहीं कभी कभी नहीं होना चाहिए। बाबा से बोल रहे हैं, अब्बा जान इन्नी राईतु अहद अशरा कौकबा, मैं 11 सितारे और चांद सूरज, अब रहा क्या, 11 सितारे भी देख लिए, चांद सूरज, भाई नाम भी इसमें भी चाहे आपका, क्या बोल रहे, 11 सितारे चांद सूरज को देख रहा हूं, मुझे सजदा कर रहे हैं। याकूब अलैहिस्सलाम को बोले
यूसुफ अलैहिस्सलाम बोलना ही था साहब, हजरत याकूब ने कहा अली। इस ख्वाब के जरिए हजरत याकूब ने जान लिया कि आइंदा इस बच्चे के साथ क्या होने वाला है, फ्यूचर को जान। तभी है कोई मामूली बात है याकूब से कहा या बुनैया ए लगते जिगर, अंदाज देखिए साहब, या इबनी भी बोल सकते थे। कहा नहीं, कौन या बुनैया ए प्यारे बेटे, ला तक्सुसु या काला इखवती, तेरे भाइयों के सामने ये वाकया नहीं बोलना। वाह, अब आप बोलेंगे देखो बाप की नजर कैसी है, बाप अब ये बच्चों को वो बच्चों को अलग नजर से देख रहा। नहीं, बाप में इतनी सलाहियत थी, हक के पैगाम को कौन समाज सकते हैं, कौन मजाक उड़ा सकते हैं, ये समझते थे पहले से। आप पर यूसुफ को टोक दिए, यूसुफ पर ला अफसुसु यार, तेरे इस ख्वाब को अला इख्वती, दूसरे जो 11 भाई हैं इनके सामने कभी नहीं बोलना, क्यों क्या होगा उसका नुकसान भी बता दे। वाह क्या शफकत है साहब बाप की, हालांकि इनके भी बाप हैं, उनके भी बाप हैं। क्या कह रहे सुनिए, अगर तू बोलेगा फयकीदु लका कैदा, तेरे साथ कोई मकरो फरेब करे। क्यों उसकी वजह भी बताए, शैतान अल इंसानी आदू मुबीन, शैतान इतनी प्यारी बात सुनकर कहां तक खामोश बैठेगा, तेरे भाइयों को किस पर उभार देगा, नतीजतन तुम्हारे और उनके दरमियान नफरत का माहौल कायम हो जाएगा, जो कि मैं एक बाप होने के नाते रिश्ते मेरी जिंदगी में तो देख नहीं सकता कि तुम आपस में लड़ो और आपस में नफरत का माहौल कायम करो। बेहतर यह है कि वाकया किसी से जिक्र कर दो। अच्छा फिर और तसली दे रहे बेटे को, मैं कहता लिखा ये तभी कर दो, इसी तरह तेरे रब ने हो सकता है तुझे चुन ले, वही वाली का भी तावी अहादी और बाद मुस्तगु की ताबीर को तुझे समझाए। उलमा फरमाते इससे ख्वाब की ताबीर का इल्म, क्योंकि इन्होंने ख्वाब देखा था, चांद सूरज सितारे सब इनको क्या कर रहे थे, सजदा कर रहे थे। अब ये क्या है किधर है वो तो बाप की बात होगी, लेकिन मेरे रब से मैं उम्मीद करता हूँ कि बाप दुआ दे रहे हैं माना कि तुझे अल्लाह ताला इल्म ताबीर रुया ख्वाब की ताबीर का इल्म अता करे और अपनी नियामत को तुझ पर पूरी करे और आले याकूब पर पूरी करे, कमा अतम अला अबवै, जैसा कि उस नियामत को अल्लाह ने तेरे बाप माँ बाप पर पूरी किया और उनसे पहले इब्राहिम पर किया, उनसे पहले इसहाक पर। क्या अंदाज है साहब, क्या नसीहत आमेज गुफ्तगू है जो बाप और बेटे के दरमियान है। अच्छा यही ने खत्म नहीं किया साहब, फरमाया इन्ना रब्बक अलीमुन हकीम, बेशक तेरा रब इल्म वाला भी है और हिकमत वाला भी है कि कौन सी चीज को कहाँ रखना। 11 बेटे इधर, एक बेटा इधर, सर नबूवत का ताज किसको पहनाया जाए, याकूब के बाद इसको अच्छी तरह जानता है हकीम। हाँ साहब अब क्या हुआ, मगर ये भी भाइया थे यूसुफ के। अब जब से ये ख्वाब हजरत यूसुफ ने बयान किया, बाप की नजरें निहायत हजरत यूसुफ पर कुछ ज्यादा ही हो गई, इसको उन्होंने भांप लिया। 11 भाइयों ने आते आते यूसुफ बहुत ज्यादा दूरी नजर बनते जा रहे हैं। ये पुरानी आयत के तफसीर के तर्जुमे में आपके सामने पेश करूं। नहीं अहब्बु इला अबीना, अब्बा के बहुत ज्यादा दूरी नजर बनते जा रहे हैं। मिन्ना हमसे ज्यादा, वनहनु रुस्बा, जबकि हम क्या कम है, एक टोली एक जमात है हमारी। अब यहाँ पर उन्होंने वालिद को बुरा भला कहा कि नाबाद रफी जलाली मूवी, कि हमारे वालिद एक तरफा मोहब्बत में मायल हो रहे हैं, हम ऐसा होने नहीं देंगे। तो ये 11 में से एक 12वां जो है शैतान दाखिल हो गया, दाखिल होके बोला इतना क्यों सोच रहे, बाबा के नूरे नजर हों तो अम्मा के नूरे नजर हों तो क्या होते होने दो, वक्तिलु यूसुफ
मशवरा, यूसुफ को कतल कर दो, किस्सा कर दो। हाय हाय, अभी तो रहो हो बर्तन, या ले जाके किसी भी जमीन में फेंक दो, कुएं वगैरह में डाल दो, जमीन में फेंक दो। यखलू लकुम वजहुहा, अभी को बाबा का चेहरा यूसुफ से खाली हो जाएगा। तो जब वो पूरी नवजुहार, पूरी बात की पिदराना शफकत मोहब्बत सब तुम पर आ जाएगी, क्या इतना सोच लेता है? सबके कान तेज हो गए, वाह बहुत अच्छी बात बोले, ये बुजुर्ग कौन है यार, इतना अच्छा मशवरा देके जा रहे। उसके बाद देखो तुम्हारे बाप के पास तुम नए परहेजगार और रसाले भी, अब इसमें बिन्यामीन भी थे जो हजरत यूसुफ के भाई भी थे। मशवरा चल रहा है यहाँ पे भाई को कत्ल करने की या कहीं भी दूर ले जाके छोड़ देने की बात हो रही है। तो इनो बिन्यामीन जो कि हकीकी भाई है ना यूसुफ अलैहिस्सलाम, इनो उठ के बोले हाला कारीलो बिनु ला तक्तुलु यूसुफ। अरे रे रे रे, तो कत्ल करने की बात कर रहे हैं, कत्ल मत करो, क्या करना? अल्कोहू फी गयाबतिल जुबी, जंगल के किसी कुएं में डाल दो। इससे क्या होगा? अरे कुएं में डाले तो मुसाफिर चलते चलते कोई भी निकाल के कहीं नहीं छोड़ देता, देख रहे हो? अरे दूर से एक हल्की सी मोहब्बत का पहलू जाहिर कर रहा है, क्योंकि अगर सीधा सीधा बोल देते तो वो लोग समझते इन्हीं से सबसे पहले पहले इसको पहुंचा, बाद में यूसुफ को देखेंगे। तो ऐसा एक दूर से इसको बोलते दूरंदेशी, मसलिहत तमीज, फैसले देना। मारने से क्या होगा भाई? अगर तुम यूसुफ को मार दोगे तो जलवे उसने यूसुफ कौन देखेगा? वो तो मैं देखता हूँ, या तुम देखते हैं? तुमको तो यूसुफ किसी एंगल से नबी नजर आते ही नहीं है, तुमको तो सिर्फ एक उनमें भाई देखना चाहते हो। लाटक तुम यूसुफ, कत्ल मत करो यूसुफ, वालकुहु फी गयाबतिल जुब, किसी जंगल के कुएं में डालो। ये पकड़ तो बात उस सैयार, कोई मुसाफिर कोई टोला और वो ले ले बात उस सही को तो फाइन, अगर घर में है तो ऐसा करो। इनको सबको समझ में आया। ये देखिए सर, उन्होंने पूरे 11 के 11 मिल के अब्बा जान के पास आए, क्या तफसील और कंटिन्यूशन के साथ बयान किया है सर ये वाकई अल्लाह ने। या अब्बा ना अब्बा जान, आपको क्या हो गया यूसुफ के बारे में? आप हम पर भरोसा क्यों नहीं करते? यहाँ पर एक इख्तलाफ है सर, जो तकरीबन कुरान किराम इससे वाकिफ भी है, वो ये है, इसको देखकर ही समझ सकते हैं, सुनकर नहीं। सुनिए देखिए, इसलिए कुरान मजीद में कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो उस्ताद को देखकर सीखना है। ये लफ्ज इसमें ये है, औलू या अबाना मालक लाका, मलूना है ये असल में। तो क्या करना है हमें? सिर्फ जम्मे की मुंह जम्मे का इशारा करना है। कैसा करना है? ता मलून बोल होना है। देखिए मालक लाका मलूना बनना भी होना, पेश की हरकत भी अदा होना। ये किराते आसिम खुशी जो पढ़ते हैं उन पर लाजिम है कि यहाँ पर इस तरह का कायदा जारी करें। मनना पड़ेगा लेकिन होंठ ऊंचे की तरह बोल होंगे, मालक मन्ना। ये है, आप किसी भी कारी से पूछ सकते हैं, किसी भी हाफिज से पूछ सकते हैं कि यहाँ पर इसको कहते हैं सर इश्माम, पेश की वो सुना। तो आप यूसुफ के बारे में हम पर भरोसा क्यों नहीं करते? वही ना लहू लनासिह, आपको मालूम हम तो उनके खैरखा हैं। अरसी हो माना गदैया काबैला, भेजो हमारे साथ जरा खेलते कूदते ताजी हवा वगैरह चलते वगैरह। क्यों रे? वही ना लहू लहाफिजून, और हम वादा कर रहे हैं यूसुफ की मुकम्मल हिफाजत करेंगे सल्लल्लाहु तआला वसल्लम। अब इसके बाद बाबा भेजते नहीं भेजते वो बात देखते हैं। सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरि खल्क़िही व आलिही व असहाबिही अजमईन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।